हेलो बच्चों, आज हम ABCD अल्फ़ाबेट सीखेंगे। उससे पहले कलर नेम: स्काई ब्लू कलर, लाइट पिंक कलर, सिल्वर कलर, ब्लैक कलर, लाइट ग्रीन कलर, पिंक कलर, ऑरेंज कलर, ब्राउन कलर, ब्लू कलर, पर्पल कलर, येलो कलर, लाइट ब्लू कलर, रेड कलर और ग्रीन कलर। ये हमने सभी कलर नेम की पहचान कर ली है। सबसे पहले येलो कलर। ए फॉर एप्पल। ए फॉर एप्पल। ए के बाद है बी फॉर बॉल। फिर है सी फॉर कैट। फिर है डी फॉर डॉग। फिर है ई फॉर एलिफेंट। फिर है एफ फॉर फिश, येलो कलर। फिर है ऑरेंज कलर, जी फॉर ग्रेप्स। फिर है एच फॉर हैन। फिर है आई फॉर आइसक्रीम। फिर है जे फॉर जग। फिर है के फॉर काइट। फिर है एल फॉर लोयन, ऑरेंज कलर। फिर है पर्पल कलर, एम फॉर मैंगो। फिर है एन फॉर नेस्ट। फिर है ओ फॉर ऑरेंज। फिर है पी फॉर पीकॉक। फिर है क्यू फॉर क्वीन। फिर है आर फॉर रोज, पर्पल कलर। फिर है ग्रीन कलर, एस फॉर स्वैन। फिर है टी फॉर टेलीफोन। फिर है यू फॉर अम्ब्रेला। फिर है वी फॉर वैन। फिर है डब्लू फॉर वॉच। फिर है एक्स फॉर एक्सेलोफोन, ग्रीन कलर। फिर हमारा स्काई ब्लू कलर, वाई फॉर याक। फिर है जेड फॉर जेब्रा, स्काई ब्लू कलर।